हेलो दोस्तों, कैसे हो। मैं आशा करता हूँ आप लोग ठीक ही होंगे। ये फिर से आ गया आपका कार्तिक पंडित एक नया वीडियो लेकर। और आज मैं इस समय हूँ बटुक भैरव जी मंदिर पर। रात्रि का समय है तो दोस्तों सुनसान कुछ भक्त आए हुए हैं। और आज मैं ऐसा वीडियो आप लोगों को दिखाऊंगा जिससे आपको देखकर आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे कि कुछ शक्ति होती है। ये कोई फेक वीडियो नहीं है दोस्तों। इसको शेयर भी करें और सब्सक्राइब करें, कमेंट करके ज़रूर बताएं कि ये वीडियो कैसा लगा। दोस्तों, उस बालक के अंदर प्रेतराज शक्ति यानी कि बटुक भैरव जी महाराज की शक्ति प्रवेश कर गई। तो देखते हैं आगे बालक वो अपनी सुध-बुध खोकर कैसे करता, कैसे लक्षण उसके अंदर हो जाते हैं कि एक कोई किसी ईश्वरी शक्ति का प्रवेश करने से वो लड़का क्या करता है। तो अब हम आपको आगे ले चलते हैं। हमारे वीडियो को एंड तक जरूर देखें और शेयर भी करें। जय हिंद, जय श्री राम, जय बटुकनाथ। आगे मिलते हैं। जय हिंद। कर्पूरगौरं करुणावतारं संसारसारं भुजगेन्द्रहारं सदा वसन्तं हृदयारविन्दे। तो जय हिंद दोस्तों, ये बटुक केडी चैनल के माध्यम से आप देख रहे हैं इस वीडियो को। ये कोई वीडियो फेक वीडियो नहीं है, ये रियल वीडियो है। बटुक भैरव जी मंदिर नगर रामपुरा में। नगर रामपुरा से 3 किलोमीटर दूर घनघोर जंगल में है एक विशाल मंदिर, प्राचीन मंदिर, जहाँ सिद्धियाँ जागृत होती हैं, जहाँ सिद्धियाँ घूमती हैं। ऐसे ही इस वीडियो में दिखाते हैं कि बटुक भैरव जी की शक्ति एक बालक के अंदर किस प्रकार प्रवेश करती है। दोस्तों, इस वीडियो को आगे तक देखें और देखते रहें और सब्सक्राइब जरूर करें। दोस्तों, प्रेतराज सरकार की शक्ति किस प्रकार एक बालक के अंदर प्रवेश करती है आप लोग देख ही सकते हैं। आगे आपको देखने को मिलेगा। बालक की उम्र 12 वर्ष से ज़्यादा नहीं है। वो अनजान बालक है। किस प्रकार प्रेतराज की शक्ति प्रवेश कर जाती है उस बालक के अंदर। फिर बालक क्या कहता है, प्रेतराज सरकार क्या बोलते हैं उस बालक के अंदर से, मेरी पूजा करो, मुझे क्या चाहिए, आप देख सकते हैं। दोस्तों, बटुक भैरव जी मंदिर ये कोई साधारण मंदिर नहीं है। प्राचीन मंदिर है, 900 वर्ष पुराना मंदिर है। यहाँ बड़े बड़े तपस्वियों ने तपस्या की है। कोई ये साधारण मंदिर नहीं है। बटुक भैरव जी मंदिर नीचे बहती है जहाँ पहुँच नदी। सुनसान रहता है ये मंदिर। रातों को किसी की आवाज़ नहीं सुनाई पड़ती। ये मंदिर क्या खास मंदिर है, क्या यहाँ क्या खासियत है। यहाँ सिद्धियाँ घूमती हैं, देख सकते हैं आप। This is a dangerous groups that we're dealing with. It was a nightmare.
मेरा कौन बच्चा ला? और उस बच्चे को आपसे कोई परेशानी नहीं हो सकती। आपसे किए आपसे इस बच्चे को जब भी तू परेशान होगी, जब भी तू मेरे को याद करेगी परेशानी में, महाराज यहीं से अपने चरणन में यहीं से जबरदस्ती करूंगा मैं। अपने चरणन गिलान दर्शन गिलाने बता दूं सब चलने ठीक है हमें आप अपने संकेत दीजिए हम अपने दर्शन ऐसा नाम करूंगा ना कि तेरी जो दुनिया में ना, तेरी दुनिया में नंबर 1 दुकान होगी। दो एक सुनार की है और एक किराने की है। सब जानता हूँ आएगा। चमत्कार चाहिए आपको हमें। बस आप बता दीजिए जब मैं आप बता दी पर हम दर्शन करते हैं समय दे देंगे बस दर्शन करना है, आप बता देंगे दर्शन कर दो, हम दर्शन कर जाऊंगा। समय दे देंगे तो आ जाए तो दोस्तों, आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं। आपने देख लिया होगा कि किस प्रकार ये बालक क्या कहता है अपने परिजनों से, मेरी किस प्रकार पूजा करो, मुझे क्या चाहिए। तो दोस्तों, आप लोग नगर रामपुरा में ज़रूर आएँ और नगर रामपुरा से 3 किलोमीटर दूर घनघोर जंगल में यह मंदिर स्थित है, बटुक भैरव जी मंदिर का। ये मंदिर विशाल मंदिर, प्राचीन मंदिर, जहाँ नीचे बहती है पहुज नदी। जरूर आएँ और दर्शन करें। जय हिंद, जय श्री राम, जय बटुकनाथ। आशा करता हूँ आप लोग इस वीडियो को शेयर ज़रूर करेंगे कि आपका बटुक केडी ऐसी वीडियो लाता रहेगा। जय हिंद।